ये जो ये आप लोग बुगाटी देख के को मैं आज चेंज करूँगा एक न्यू बुगाटी से, और वो एकदम नई नई है गाइस, और वो एकदम मीन्स फुल स्पीड में चलती है गाइस। भाई इससे भी ये तो ओल्ड मॉडल और बुगाटी है, और मेरे पास एक अभी ना मैंने ऐसा दूसरा कंट्री से मैंने ऑर्डर किया है उसको, अभी वो एयरपोर्ट में होगा। तो मुझको एक बंदे ने कॉल करके बोला कि भाई अपना ये गाड़ी को लेने, फिर अब पैसा भी जो पूरा बुगाटी था उसको तू लेके चला जा, तो वैसा उसने बोला था। तो देखिएगा, तो इधर भी ये एयरपोर्ट में भी कुछ रूल्स वगैरह होते हैं। अपनी गाड़ी को इधर पार्क करता हूँ मैं, और इधर ये सब गाड़ी जो है वो मीन्स वो इधर फ्लाइट देने आई थी, उनकी गाड़ी नहीं है एयरपोर्ट वाले की गाड़ी गाइस में बोला था ना एकदम स्पीड से चलता है यार ये वाला। मीन्स थंबनेल तो बनाना ही है एकदम सही है। देखिए गाइस ये वाली गाड़ी है, इसके तो शीशे भी अच्छे नहीं लगे क्योंकि ये एकदम ओल्ड मॉडल है, और मैंने मैंने इसको कभी धुलाया नहीं,